अगर आप खाँसी से बहुत परेशान हो या छोटे बच्चे परेशान हैं, तो इस दवा को एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। ट्राई एंड टेस्टेड दवा है, ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो करना क्या है, 2 लोगों के लिए बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे 8 लौंग ले ली हैं, 4 इलायची ले ली हैं और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से जला के राख कर लेना है। जब ये अच्छे से जल जाएँगी, तो हमें इसका बिल्कुल चम्मच से रगड़ते हुए पाउडर बना लेना है और एक अदरक का टुकड़ा लेना है, उसका हम यहाँ पे कद्दूकस करके जूस निकाल लेंगे। इसे पहले चम्मच से पाउडर बना लेते हैं। उसके बाद हम इसमें 2 चम्मच शहद डाल देंगे। 2 लोगों के लिए रेमेडी है तो 2 चम्मच मैंने यहाँ पे शहद डाला है और अदरक को मैंने ग्रेट कर लिया है और उसका जूस निकाल लिया है। फ्रेंड्स, ये खाँसी की ना इतनी ज़्यादा इफ़ेक्टिव दवा है कि आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अदरक का जूस इसमें मिला दिया है, छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो आधी चम्मच दे सकते हैं, बड़े लोगों को खानी है तो 1 चम्मच खा सकते हैं। ये आपकी खाँसी की दवा बन कर के बिल्कुल तैयार हो चुकी है।